बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। आज हमारे दूसरा जो रकबा था उस वहाँ पे थ्रेशर मशीन आई हुई है, गंदम की जो कटाई हो रही है। कितना प्यारा व्यू आ रहा है। तो ये इधर साइड वाला जो ब्लू सूट में बैठे हैं, आसमानी कलर वाला सूट जो पहना हुआ है, वो ये ट्रैक्टर के मालिक हैं। तो हमारी गंदम की ये देखें पूरा सेटअप बन गया है, ट्रैक्टर भी आ गया, थ्रेशर मशीन भी आ गया है। तो हमारा घर इस साइड पे है, इन दरख्तों के बीच में सूरज गरूब होने वाला है। माशाल्लाह कितना खूबसूरत व्यू है, ये आप लोग चेक करें। मगर बस इस मौसम में ये सारे धूल वगैरह आप लोग देख सकते हैं, ये थ्रेशर साइडों पे सारी लगी होती है ना, इस वजह से। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ पूरा सेटअप। तो ये न्यू मशीन आई हुई है थ्रेशर, इनका थोड़ा अजीब सेटअप है। तो माशाल्लाह गंदम का अनाज बहुत अच्छा है। यार सिटे ना बनो, खुदा का नाम मनो, गरीब बंदे हैं। ये छोटी छोटी अब वो जा रही हैं, 50 किलो के हैं ये सारे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इस बार इस रकबे पे हमारी जो गंदम की एवरेज है बहुत अच्छी है माशाल्लाह। ये देखें आप लोग, दाना भी अच्छा है इसका।